अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आई होप अल्लाह के करम से ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह, आमीन सुमा आमीन। और आज ये देखें, ये मेरा सोनू मोनू गुड्डा बेटा, और इनको नींद आ रही थी तो बैठे बैठे झूम रहे थे, तो मैंने थोड़ी सी इनकी वीडियो बना ली थी। और यहाँ पे आज मैं आप लोगों के साथ जो है वो चिकन के कबाब शेयर कर रही हूँ, चिकन के कटलेट्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और ये है मेरी भाभी की रेसिपी, तो वो हमारे घर आई थी, अभी छुट्टियां हुई हुई हैं स्कूल की, तो आई हुई थी वो हमारे घर पे ना। तो फिर उन्होंने कहा कि चलो मैं आपको अपने हाथ के बने हुए खिलाती हूँ। तो उन्होंने बनाए थे ये चिकन, आलू और चने की दाल के। तो उन्होंने आधी कटोरी चने की दाल ली थी, 4 आलू लिए थे और 1 पाव के करीब जो है वो चिकन ली थी। तो सबको उन्होंने बॉईल किया, बॉईल करके सबको मैश कर लिया। चने की दाल आलू जो है मैश कर लिए, और चिकन जो है चिकन के रेशे रेशे कर लिए। और उसमें बस अब स्पाइसेस डाल रही हैं, हल्दी डाली है, नमक डाला है और पिसी हुई मिर्चें डालेंगी, और डाला है हरा धनिया, हरी मिर्चें, पुदीना, ये सब चीज़ें डाली हैं और इन सबको मैश कर लिया है। अब सबको मिक्स करेंगे। और ये थोड़ी सी चिकन उन्होंने अभी बचा के रखी हुई है, थोड़ी सी ऐड कर ली है, थोड़ी सी मिक्स करके और ऊपर से डाल के फिर मिक्स करेंगी ताकि एक ही जगह रेशे ना हो जाएं। और ये जो देख रहे हैं ये है सौंफ और साबुत धनिया, उसको पीस के ना फिर डाला है, यानी ये दरदरा सा है, ना बहुत पिसा हुआ है ना बहुत मतलब मोटा है, दरदरा सा है। तो इसको उन्होंने पीस लिया है और पीस के और फिर डाला है इसमें, और बस यही सारी चीज़ें हैं। और अभी मिर्चें डालेंगी और फिर इसको हाथ से हमें मिक्स करना है अच्छे तरीके से। और ये हैं मेरे भतीजे राहिम और ये देख रहे हैं कि इनकी मम्मा क्या कर रही हैं। और ये हम डाल रहे हैं पिसी हुई मिर्चें। और कैसे गुज़र रहे हैं आप सबके दिन बच्चों के साथ। और ये डाल रही हैं कुटी हुई मिर्चें, पिसी हुई मिर्चें डाल दी हैं, अब डाली हैं कुटी हुई मिर्चें। और बस अब हम इसे करेंगे मिक्स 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 मिक्स। और छुट्टियां जो हो गई हैं ना, उससे हमारे सरों में दर्द हो गया है, बस सारा दिन उदम बाजी। उफ़ अल्लाह, और सारी रूटीन डिस्टर्ब हो गई है। राहिम, ये है राहिम और ये अपनी वीडियो बनवा रहे थे। और ये हैं राफ़े राहिम। और ये है चने की दाल, जो चने की दाल आखिर में रह गई थी ना, पहले चिकन बॉईल कर ली थी, चिकन जल्दी गल जाती है तो चिकन निकाल ली थी। और आलू जो हैं, आलू भी गल गए थे, आलू भी निकाल लिए थे। और दाल जो है, दाल में पानी था तो उन्होंने दाल खुश्क करके दाल का पानी, और ये अब इस तरह हो गई है तो वो चम्मच से ही यानी इसको वो कर रही हैं, पीस लिया यानी उन्होंने, यानी इतनी गल गई है दाल चने की, तो इस तरह की शेप हो गई है उसकी ना। आखिर में जो भी पानी था ना तो वो खुश्क कर लिया, तो ये दाल इस तरह बन गई है जैसे दाल हो जाती है, पानी खुश्क कर लेते हैं। तो अब बस ये डाल ली है इन्होंने, अब सब मिक्स कर लेंगे। अभी ये बहुत गरम हो रहा है। और ये बस हाथ से मिक्स करेंगे अच्छी तरह से, और फिर हम इसे कबाबों की शेप दे लेंगे। टन टन। और फिर बस वो भाभी जो हैं वो मिक्स कर रही हैं, और यहाँ पे बच्चा पार्टी जो है ये सारे के सारे आ गए कि हमारी वीडियो बनाएं। तो मैंने कहा चलो, तो इनको पता नहीं है कि यहाँ पे वीडियो बन रही है, समझ रहे हैं कि हमारी पिक्स ली जा रही है। तो बस ये लोग ना एक्शन मार रहे थे पोज दे रहे थे। ये देखें घोर आ गए, और ये सारे बहन भाई वगैरह ना तो बस पोज दे रहे हैं कि क्या नाम है, ये समझ रहे हैं कि मैं इनकी पिक ले रही हूँ, पर मैं इनकी वीडियो बना रही हूँ। ये तो प्रैंक हो गया बाबा।
और बस ये सारा भाभी ने मिक्स कर लिया है और अब बनाएंगी, अब इनको कबाबों की शेप दे देंगी और फिर कबाबों की शेप दे के करेंगे हम इसको फ्राई। और यहाँ पे जो है वो अंडा फेंट रही हैं यहाँ पे भाभी, और फिर जो हमारे कबाब बने हुए हैं वो हम इसमें डिप करके अच्छी तरह और फिर हम इसको फ्राई करेंगे। और तवे पे ऑयल डाल लिया है, ऑयल जो है गरम हो रहा है, बस हम ये कबाब जो हैं डिप करते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। और ये देखें इसमें चिकन नज़र आ रही है और ये बहुत ही मज़े के बने थे, आप सब भी ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी। और ये आप बना कर रख सकते हैं, घर में कोई मेहमान वगैरह आ जाए तो उसके लिए भी मतलब जल्दी से बन जाते हैं। और चिकन तो होती ही है आजकल सबके घरों में, पर आजकल तो चिकन मना कर रहे हैं खाने से, पर खैर पर क्या नाम है और बस यहाँ पर ये कबाब हो रहे हैं हमारे फ्राई और फिर हम खाना खाएंगे क्योंकि रात का टाइम हो रहा है। फिर हम खाना खाएंगे क्योंकि आज हमने लंच नहीं किया, नाश्ता देर से किया था, छुट्टियों की वजह से सारी रूटीन ही आउट हुई हुई है, नाश्ता देर से किया था तो फिर दोपहर में लंच नहीं किया, तो बस अब हम डायरेक्ट डिनर करेंगे। और ये देखें कितना प्यारा कलर आ रहा है और ये बहुत ही अच्छे बने थे, इतना प्यारा कलर आता है इसका गोल्डन गोल्डन सा। और बच्चों ने भी बहुत शौक़ से खाया, आपके बच्चे खाना वाना नहीं खाते तो आप लोग ये भी कबाब बना के दे सकते हैं बच्चों को केचप के साथ, बहुत हेल्दी स्नैक भी हैं ये। और क्योंकि इसमें आलू भी है, चने की दाल भी है और फिर चिकन भी है, तो बहुत हेल्दी स्नैक्स हो जाते हैं। और यहाँ पे बिरयानी बनाई थी हमने चिकन की, आलू की, मटर की, तो बस ये दिखा रही हूँ। और इसके साथ फिर हमने कबाब खाए थे और सैलेड थी और रायता वगैरह बना लिया था, तो हमारा लंच बहुत अच्छा हो गया था माशाल्लाह से। और हमने बहुत इंजॉय किया, बच्चे आए हुए थे घर पे, भाभी आई हुई थी, तो बहुत मज़ा आया, हमने 2 दिन बहुत इंजॉय करे माशाल्लाह उनके साथ और बहुत अच्छी छुट्टियां गुजरी। और फिर सब चले गए तो हमारा घर सुनसान हो गया, सन्नाटा हो गया घर में माशाल्लाह। 4 बच्चे थे, भाभी थी, फिर एक मेरी नंद भी थी, तो बहुत मज़ा आया हमें। और ये देखें कितने प्यारे प्यारे कबाब फ्राई हो गए हैं बाबा। मेरा छोटा वाला बेटा है ना, वो बाबा बाबा बोलता रहता है, खाना नहीं खाना बाबा ये वो, तो उसने मुझे भी सिखा दिया। अब मैं भी कोई बात कर रही हूँ ना, मेरे मुँह से भी बाबा बाबा निकल रहा है। और ये हमारा दस्तरखान लग चुका है और ये यमी यमी बिरयानी बहुत चटपटी बनी थी और ये रायता है, ये सैलेड है, खीरा, टमाटर और प्याज की। और अब हम खाने जा रहे हैं खाना। ये था मेरा आज का व्लॉग, अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और मेरे नए देखने वालों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।